हैप्पी न्यू ईयर दोस्तों। स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मेडिसिन वाला पर, जहां हम पाएंगे दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। आज का हमारा टॉपिक है कफ सिरप, ग्रिलिंटस डीएक्स कफ सिरप। तो जानेंगे यह किस तरह के खांसी में इसका प्रयोग किया जाता है, क्या इसके शॉर्ट नेम है, क्या इसके ब्रांड नेम है, और क्या इसके साइड इफेक्ट्स है, और क्या इसके फायदे हैं। दोस्तों, यह कफ सिरप 100 ml का होता है, जिसमें कि डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेरेमिन मिलेट सिरप से यह बनाई जाती है। तो दोस्तों, यह कफ सिरप सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ सिरप में इसका प्रयोग किया जाता है। खांसी दो प्रकार की होती है, एक ड्राई कफ और एक वेट कफ। इन सभी के लिए सामान्यतः दो अलग अलग सिरप दी जाती है, लेकिन यह जो सिरप है ड्राई कफ एवं वेट कफ दोनों को ही साथ में रोक सकता है। इसीलिए यदि आपको खांसी हो तो इस दवा का सेवन करके किसी भी तरह का खांसी को रोक सकते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों, यह दवा की कितने डोसेज में लेनी चाहिए। यह दवा हमें 5 ml से 10 ml तक लेनी चाहिए, जो कि दिन में सुबह एक बार और शाम में एक बार, यानी कुल मिलाकर के दिन में 2 बार लेनी चाहिए। यह दवा को दिन में 2 बार खाने के बाद लें, या खांसी अगर ज़्यादा है तो खाने से पहले भी इसको लिया जा सकता है। यह सिरप का इस्तेमाल 3 से 5 दिन तक लिया जा सकता है। यदि अगर आपकी खांसी 3 या 5 दिन के भीतर ठीक ना हो तो किसी डॉक्टर से जाकर के संपर्क करें। यदि कोई पेशेंट हार्ट संबंधित, लंग संबंधित या फिर ग्लूकोमा नामक डिजीज से अगर संक्रमित है तो इस सिरप का प्रयोग ना करें। ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए अब इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें। इसके साइड इफ़ेक्ट यह है, जैसे कि टायर्डनेस लगना, सुस्ती आना, नींद न आना, शरीर में कुछ बेचैनी सी आना। उम्मीद करता हूँ कि मेरी यह वीडियो आप सभी को पसंद आई होंगी। अगर पसंद आए होंगे तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, धन्यवाद।